સ્ટેડિયમ ગ્રાઉન્ડ ખાતે ડીએનએચઆઈએ દ્વારા ત્રણ દિવસીય ખેલ મહાકુંભનો શુભારંભ સિલવાશા નગરપાલિકા મુખ્ય અધિકારી સંગ્રામ સિદેના હસ્તે ઉદઘાટન સંઘ પ્રદેશ દાદરા અને નગર હવેલીમાં એકત્રીસ જાન્યુઆરી બે હજાર પચીસના ના રોજ ડીએનએચ ઇન્ડસ્ટ્રીઝ એસોસિએશન દ્વારા પ્રથમ વખત ઉદ્યોગ ખેલ મહોત્સવનું આયોજન કરવામાં આવ્યું જેનું ઉદઘાટન સિલવાશા નગરપાલિકાના મુખ્ય અધિકારી શ્રી સંગ્રામ શિંદેના હસ્તે કરવામાં આવ્યું

આ કાર્યક્રમમાં ક્રિકેટ બેડમિન્ટન વોલીબોલ એર રાઇફલ ટેબલ ટેનિસ ચેસ કેરમ લર્ન ટેનિસ જેવા લોકપ્રિય રમતોનું આયોજન કરવામાં આવ્યું છે આયોજનના પ્રમુખ ડીએનએચઆઈએ ના અધ્યક્ષ અજીત યાદવ સલાહકાર અધ્યક્ષ રાજન અગ્રવાલ સચિવ આર કે નાયર ખજાનચી પ્રભાકર ગર્ગ તેમજ અન્ય સભ્યો જેવા કે મોહન ત્રિવેદી પીટી વેણુગોપાલ એજી વોહરા રાહુલ અહિરે ડોક્ટર શેલકે રાજેશ ડુગર હીરક ત્રિવેદી મુરલીધર નાયર અશાવા અશ્વિની મહેરોત્રા સુજેન્દ્ર રોય સરદ શ્રી સુરેશ ગોયલ ઉત્કર્ષ મહેતા આરશી ગુપ્તા દીપક લાહોટી પ્રશાંત જગતાપ પ્રકાશ કુલકર્ણી અને અન્ય અગ્રણીઓ સંચાલન કરી રહ્યા છે આ મહોત્સવના મુખ્ય પ્રાયોજક તરીકે બેંક ઓફ બરોડા રિલાયન્સ ઇન્ડસ્ટ્રીઝ લિમિટેડ

एक-एक टीम का का अभी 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 स्टार्ट स्टार्ट हो जाएगा एडमिनिस्ट्रेशन साथ में इंडस्ट्री जस्ट तीन, तीन दिन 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 जैसा कि हमारे प्रेसिडेंट सर ने बताया सेक्रेटरी सर ने बताया ये हमारी दादरा नगर हवेली में फर्स्ट टाइम ऐसा एक आयोजन इंडस्ट्रीज एसोसिएशन द्वारा किया जा रहा है जो कि सिर्फ औद्योगिक संघ में काम करने वाले या उद्योगों में काम करने वाले मैनेजर या उनके वर्कर्स के लिए किया गया है दूसरे प्रोग्राम सामाजिक तौर पे तो होते रहते हैं लेकिन इंडस्ट्री के हिसाब से ये पहली बार इंटर इंटर इंडस्ट्री हो रहा है और उसमें भी खास चीज़ ये है कि इसको एक हमने एक महाोत्सव इसलिए नाम दिया है क्योंकि इसमें बहुत सी गेम्स हमने समावेश की हैं आठ गेम्स हमने इसमें समावेश किए हैं और तकरीबन सौ से ज़्यादा इंडस्ट्री इसमें पार्टिसिपेट कर रही है तीन दिन का ये मेगा इवेंट रहेगा लोगों ने आज देखा कि किस तरह से इसका भव्य शुभारम्भ हुआ तीन दिन चलेगा और परसों शाम को इसकी क्लोजिंग सेरेमनी होगी शाम को पाँच साढ़े पाँच बजे इनकी क्लोजिंग सेरेमनी भी होगी तब सभी विजेताओं को जो भी विजेता होगी उनको इनाम दिए जाएंगे और एक बड़ी ट्रॉफी हमने ये क्रिस्टल की ट्रॉफी है उसको रखा है रोटेटिंग ट्रॉफी जो भी कंपनी सबसे ज़्यादा गेम्स में पार्टिसिपेट करेगी और जिसके सबसे ज़्यादा पॉइंट्स होंगे उसको ये ट्रॉफी जाएगी इसके अलावा ये एक चीज़ और सूचना देना चाहता हूँ कि ये सारा क्रिकेट सारा टूर्नामेंट नॉट क्रिकेट सारा टूर्नामेंट लाइव अपडेट हो रहा है क्रिक बॉय एक ऐप है आप कोई भी एंड्रॉयड में या उसमें डाउनलोड करके आप कंटिन्यू अपने घर पे बैठ के एक एक बॉल का एक मैच को आप आनंद ले सकते हैं हमारे दादरा नगर हवेली में पहली बार औद्योगिक संगठन द्वारा ये खेल महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है इसमें तीन दिन इसका हम इसका आयोजन करेंगे आज इसकी ग्रांड ओपनिंग हुई है और इसमें क्रिकेट बैडमिंटन टेनिस चैस और वॉलीबॉल और आ, टी टी ये सब एर, एर राइफल एयर राइफल इन सब खेलों का इसमें समायोजन किया गया है ये हमारी शुरुआत है अगले साल हम इसको और भव्य तरीके से करने जा रहे हैं क्योंकि खेल हमारे जीवन का हिस्सा है और हमारे अंदर ये यूनिटी और एक बढ़ाता है और स्ट्रेस को कम करता है और हमारे प्रधानमंत्री जी का भी सपना है कि खेलो इंडिया तो उसके अंतर्गत भी हम इसको कर रहे हैं और ये सब हमारे पूरे एडमिनिस्ट्रेशन और हमारे प्रफुल्ल भाई के जी के उनके आशीर्वाद से हम इसको कर रहे हैं और आगे भी हम इसको दादरा नगर हवेली में और बढ़ाएँगे मुख्य अतिथि कौन है आज मुख्य अतिथि हमारे दादरा नगर हवेली के हमारे एसएमसी के सीईओ हमारे संग्राम सिंह जी आए थे बाकी एडमिनिस्ट्रेशन के साथ हम एक फ्रेंडली मैच खेल रहे हैं जिसको लीड हमारे डिप्टी कलेक्टर जी कर रहे हैं पीयूष कुमार जी और साथ में हमारी इंडस्ट्री की एक टीम है जो ये लोग मैच एक फ्रेंडली मैच खेला जा रहा है और बाकी हमारे मैच सुबह से यहाँ पे शुरू हैं और इसमें करीब 20 क्रिकेट की टीम है उसके अलावा बैडमिंटन और ये सब मिला के करीब सौ से ज़्यादा इंडस्ट्रीज में पार्टिसिपेट कर रही हैं और डेढ़ सौ से ज़्यादा प्लेयर डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी में और डिफरेंट डिफरेंट गेम्स में इस खेल महोत्सव में इंक्लूड है ये नाम क्या क्या रखा ट्रॉफी ट्रॉफी इनाम में हमने सब एक तो, तो मेन ट्रॉफी रखी है बाकी हर हर तरह के स्पोर्ट्समैन के लिए अलग अलग ट्रॉफी का और सब चीजों का आ, हमने आयोजन किया है